Assalamu alaikum. My name is Sana Malik, your FLS teacher. So today we are going to discuss the practicals of second year chemistry. We are going to start with salt analysis. As we all know that a salt, it is made up of two types of ions. One is the cation, that is the basic radical, and the next is the anion, which is the acidic radical. So today we are going to discuss the salt analysis scheme of acidic radicals. So look at the table. First of all, whenever we have the salt, we have to make the solution of the salt. That solution is called as the original solution. Then we have a reagent which is called as the barium chloride solution. This reagent, it is the reagent that is used to distinguish between the group 1 and the group 2 radicals, which are the acidic radicals. So when we add barium chloride solution to the original solution, then we have two possible results. If PPT is formed, which is the precipitates are formed, then possible radicals would be chromate, sulfite, sulfate, or carbonate. These radicals are called as the group 1 radicals. Otherwise, if we have no PPTs upon addition of the solution of barium chloride in the original solution, then the possible acidic radicals would be chloride, bromide, nitrite, or nitrate. So today we are going to discuss the group 1 radicals. So I'm going to give you a solution of a group 1 radical, and we have to identify which type of which radical would be this group 1 radical. So we can see in the table that in case of the group 1 radical, if the PPTs are indicated upon addition of barium chloride solution in original solution, then group 1 is indicated. So group 1 radicals are chromate, sulfite, sulfate, and carbonate. In order to distinguish between these radicals, we follow the step 2, which is that we add HCl into the PPTs that are formed. Then we have two observations. Either there would be some effervescence and no gas, or a colorless gas with effervescence is evolved. If there is no effervescence, then sulfate, sulfite, and chromate is indicated. Otherwise, if a gas evolves with effervescence, then we have the carbonate radical. So in case of no effervescence, what we do is that we observe the color of the original PPTs which were formed upon addition of HCl, upon addition of original solution and barium chloride. So if the color of the PPTs is white PPT, then sulfite or sulfate is indicated, or if the color of the PPT is yellow PPTs, then the chromate radical is indicated. Also, in order to distinguish between sulfate and sulfite, what we do is that we check with the help of HCl. We dissolve these PPTs in excess of HCl. If these PPTs are soluble in excess of HCl, then we say that the PPT that is sulfite is indicated. Or if the PPT is not soluble in excess of HCl, then we say that sulfate radical is indicated. So all of these tests, these were the indication tests that are used to identify the possible acidic radical in our given salt. Let's move towards the performance. तो अब हम आ जाते हैं practical portion की तरफ. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब भी आपको salt मिलेगा for analysis of the acidic radical, आपने सबसे पहले उस salt का solution बना लेना है. यहाँ पे जो मैंने salt लिया है वो एक unknown salt है जिसमें हमने acidic radical को identify करना है, और मैंने उस salt में water की amount add करके उसका एक original solution prepare कर लिया. अब हमने करना ये है कि सबसे पहले हमने आइडेंटिफाई करना है कि जो भी एसिडिक रेडिकल हमारे पास है वो ग्रुप 1 से मौजूद है, ग्रुप 1 में मौजूद है, या फिर ग्रुप 2 में मौजूद है. अब मैं ये करूँगी कि इस जो ओरिजिनल सॉल्यूशन को एक और टेस्ट ट्यूब में ट्रांसफ़र करूँगी, और इसकी बहुत छोटी अमाउंट जो है वो दूसरे टेस्ट ट्यूब में ट्रांसफ़र करूँगी. ऐसा करने से हमारे पास
ये आ जाता है एक स्मॉल पोर्शन में, और अब हम रिएजेंट जो हमारे पास बेरियम क्लोराइड सॉल्यूशन था उसको यूज़ करेंगे और आइडेंटिफाई करेंगे कि हमारे पास ग्रुप वन मौजूद है, ग्रुप वन का रेडिकल मौजूद है सॉल्ट में, या फिर ग्रुप टू का रेडिकल मौजूद है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो हमारे पास रिएजेंट हमें रिक्वायर होगा वो है बेरियम क्लोराइड, और उसके साथ साथ हमें डाइल्यूट HCl सॉल्यूशन चाहिए होगा। सो सबसे पहले हम इस बेरियम क्लोराइड सॉल्यूशन की कुछ अमाउंट को ऐड करेंगे अपने इस ओरिजिनल सॉल्यूशन में। अगर हमारे पास यहाँ पर PPT फॉर्मेशन होती है तो हम कहेंगे कि ये ग्रुप वन का रेडिकल है, और अगर PPT फॉर्मेशन नहीं होती तो हम कहेंगे कि ये ग्रुप टू का रेडिकल है। तो यहाँ हम देख लेते हैं, यहाँ पे अगर आप देखें तो क्लियरली ये इंडिकेट हो रहा है कि आपके पास PPT फॉर्मेशन हो गई है। प्रेसिपिटेट्स को आप क्लियरली आप अपने टेस्ट ट्यूब में देख सकते हैं। इसका मतलब ये है कि ये जो हमारे पास एसिडिक रेडिकल है वो ग्रुप वन से बिलोंग करता है। अब ग्रुप वन के जो एसिडिक रेडिकल्स हैं वो है हमारे पास क्रोमेट, सल्फेट, सल्फाइट और कार्बोनेट। अब इन तमाम एसिडिक रेडिकल्स को डिस्टिंग्विश करने के लिए हमने इनमें ऐड करना है ओरिजिनल जो आपके पास सॉल्यूशन है, और ये जो PPTs हैं इन PPTs में हम ऐड करेंगे HCl को। अगर आपके पास कोई गैस इवॉल्व होती है विद एफरवेसेंस तो आप ये कहेंगे कि ये हमारे पास कार्बोनेट रेडिकल है, और अगर आपके पास कोई भी गैस एफरवेसेंस से इवॉल्व नहीं होती तो हम कहेंगे कि जो हमारे पास रेडिकल हैं या तो वो सल्फेट या सल्फाइट हैं या फिर आपके पास क्रोमेट हैं। तो हम इसमें HCl डाल के चेक कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखें कि ये हमारे पास डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सॉल्यूशन है, इसको मैं इस सॉल्यूशन जो ओरिजिनल PPTs का सॉल्यूशन था उसमें ऐड करूँगी। यहाँ आप देख सकते हैं कि एक गैस इवॉल्व हुई है विद एफरवेसेंस, और ये आपके पास जो गैस इवॉल्व हुई है विद एफरवेसेंस ये बहुत तेज़ी से इवॉल्व हुई है, कि इंडिकेट ये कर रही है कि हमारे पास जो रेडिकल है वो कार्बोनेट रेडिकल है। तो यहाँ से हमें स्कीम ने इंडिकेशन दे दी कि हमारे पास रेडिकल कार्बोनेट है। अब हम उसके कन्फर्मेटरी टेस्ट की तरफ मूव करेंगे। सो हम कन्फर्मेटरी टेस्ट कार्बोनेट रेडिकल के डिस्कस कर लेते हैं। हमारे पास दो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो कन्फर्मेटरी टेस्ट हैं वो है, वो फर्स्ट ये है कि आप ओरिजिनल सॉल्यूशन में कैल्शियम क्लोराइड सॉल्यूशन को ऐड करें। अगर आपके पास वाइट PPTs बनती हैं इन कोल्ड स्टेट तो इसका मतलब है कि कार्बोनेट रेडिकल कन्फर्म है। सेकंड जो आपके पास कन्फर्मेटरी टेस्ट है वो ये है कि आप ओरिजिनल सॉल्यूशन में स्ट्रॉन्शियम क्लोराइड सॉल्यूशन को ऐड करेंगे। अगर आपके पास वाइट PPTs बनती हैं इन कोल्ड स्टेट तो हमारे पास कन्फर्म हो जाता है कि कार्बोनेट रेडिकल है। तो हम ये दोनों कन्फर्मेटरी टेस्ट अभी परफॉर्म कर लेते हैं। हम कार्बोनेट रेडिकल के कन्फर्मेटरी टेस्ट परफॉर्म कर लेते हैं। ये हमारे पास ओरिजिनल सॉल्यूशन था, इसी को हम एक टेस्ट ट्यूब में कुछ अमाउंट में ले लेंगे और अपना फर्स्ट कन्फर्मेटरी टेस्ट परफॉर्म करेंगे। यहाँ पे हमारे पास ओरिजिनल सॉल्यूशन है, जो फर्स्ट कन्फर्मेटरी टेस्ट है वो है हमारे पास कैल्शियम क्लोराइड टेस्ट। अब कैल्शियम क्लोराइड टेस्ट में हम ओरिजिनल सॉल्यूशन में स्मॉल अमाउंट ऑफ कैल्शियम क्लोराइड ऐड करेंगे और PPTs चेक करेंगे कि आया कि हमारे पास PPTs बनती हैं या नहीं। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारे पास वाइट कलर की PPTs बनी हैं। इसको अगर हम क्लियरली ऑब्जर्व करें तो ये बड़ी अच्छी वाइट कलर की PPTs बनी हैं, जो क्लियरली इंडिकेट कर रही हैं कि हमारे पास कार्बोनेट रेडिकल बने हैं। अब हम अपना सेकंड कन्फर्मेटरी टेस्ट परफॉर्म कर लेते हैं। इसी तरीके से हम एक और जो टेस्ट ट्यूब है उसमें ओरिजिनल सॉल्यूशन की कुछ अमाउंट ऐड करेंगे। अब हमारा सेकंड कन्फर्मेटरी टेस्ट है स्ट्रॉन्शियम क्लोराइड टेस्ट। हम अपने ओरिजिनल सॉल्यूशन में स्ट्रॉन्शियम क्लोराइड की कुछ अमाउंट ऐड करेंगे। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारे पास अगेन वाइट PPTs फॉर्म हुई हैं। ये वाइट PPTs इंडिकेट करती हैं कि हमारे पास कार्बोनेट रेडिकल कन्फर्म है। सो बोथ ऑफ दीज कन्फर्मेटरी टेस्ट कन्फर्म द प्रेजेंस ऑफ कार्बोनेट रेडिकल इन अवर सॉल्ट। थैंक यू सो मच।